90s की बात है। मतलब मेरा इलाका कितना पिछड़ा था कि मैच बॉक्स हर घर में नहीं होता था, तो शाम को माचिस की डिब्बी नहीं होती थी। ओहो। तो आग लगाने के लिए मतलब शाम को चूल्हा जाने लगी, आग भी उनके घर के दरवाजे पे घूर लगा है, आग लेके आए अपने यहाँ दे दिए तो चूल्हा जल रहा है। मेरे घर से 8 किलोमीटर दूर एक रेलवे स्टेशन है रतनसराय। 8 बजे ट्रेन आती थी, मेल, 8 बजिया मेल। जी जी। हॉर्न भी नहीं, इंजन का साउंड इतना क्रिस्टल सुनाई देता था कि वो पूरे गांव का अलार्म था कि अरे 8 बजे आ गई, चलो सोने। इतना पिन ड्रॉप साइलेंस, इतना नेचर के करीब थे, हमारे दोस्त तारे सितारे थे।